गाइस यार ये है भोपू, जिसे हमने बचपन में बहुत बजाया होगा और अभी भी आप बजाते हो, अगर ये अपना शौक है इसको बजाना। तो गाइस यार आज का आइडिया काफ़ी ज़्यादा सिंपल है, इसे हम बाइक में फिट करेंगे। वो रही अपनी बाइक, तो चलो इसको फिट करते हैं। ये इसकी आवाज़ तो हमने सुनी ली होगी, एक बार और सुन लो। चलो बाइक में फिट करेंगे। ये है हमारी बाइक, तो चलो इसे हम बिना इसके भोपू का आवाज़, चलो रेडी। तो गाइस यार इससे तो कुछ फर्क नहीं पड़ा है, तो नॉर्मल सा है, बस इसके अंदर ये लगाया है हमने इसको बिठाने के लिए। तो सबसे पहले गाइस इसको टेस्ट करेंगे, ये अपनी पुंगी। सुन लिया आवाज, इसको बिठा के टेस्ट करेंगे। इसके बाद लंबे तो गाइस यार ये भी काफी अच्छा था इसे साउंड, पर इसको हम ये डाल के देखेंगे। चलो रेडी, हियर वी गो। गाइस यार आप उसके पास से आवाज सुन सकते हैं कितनी अच्छी आ रही है। तो गाइस यार फाइनल टाइम है, फ्लाई बाय करेंगे और आवाज सुनेंगे, देखते हैं कैसी आवाज आती है। तो गाइस यार इसकी आवाज सुने कितनी अमेजिंग है। तो गाइस यार सुनिए आपने आवाज़, कितनी मस्त आवाज़ आई है। और इसकी आप भी चाहे तो घर पर ट्राई कर सकते हैं, पर बी केयरफुली से ट्राई करना, देखना इंजन वो साले से गर्म आता है, आपको झटका नहीं लग जाए। और तो गाइस अगर वीडियो पसंद आए लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। अगर आपके दिमाग में ही ऐसे ही आइडिया से फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और कमेंट बॉक्स में ना उसको पूरा भर डालो, आपको गाइस आपका भाई करेगा।